जब आप अपनी उंगलियां चटकाते हैं तो जोड़ों के बीच की जगह खिंच जाती है और इससे दबाव कम हो जाता है, जिससे गैस के बुलबुले बनने लगते हैं जो अचानक फूटते हैं और वह संतोषजनक चटक की आवाज निकालते हैं। लेकिन इन बुलबुलों को वापस बनने में लगभग 30 मिनट का समय लगता है। यही कारण है कि एक ही जोड़ को लगातार 2 बार चटकाना असंभव होता है। और यदि आप बहुत अधिक जोर लगाते हैं तो हो सकता है कि आप गलत जगह दबाव डाल दें और आपकी उंगली अपनी जगह से खिसक डिसलोकेट जाए।